ये देखिए हमारी बोन फायर। यहाँ मम्मी जी बैठे हैं, वो मम्मा जी बैठे हैं, बुआ जी, वही बुआ बैठी है, और इधर तो इसको जानते हैं आप, और इधर अपना अरमान। मामा जी रहे हो? हमारी बुआ जी काम करते हुए, बिल्कुल स्वच्छ भारत अभियान का क्या करते हुए, शुभारंभ करते हुए, और मम्मा जी की तरफ पूरा धुआं जा रहा है, जहाँ भी बैठे वहाँ धुआं जा रहा है। और ये स्वाति मैडम अपने फ़ोन में मगन, और देवर जी भी उनके फ़ोन में मगन। और ये यहाँ दिखाऊं तो ये हमारे ऑर्गेनिक काऊ डंग। खाना देने यहाँ दे हाँ कर लो ना पहले, फिर नीचे का लो। मानुए उसमें बराबर तो कर दी तू, आग बराबर कर, आग नहीं उसको कुछ एक रखना है ना, कच्चे वाली दे। फटाफट बापू